ये निसान पेट्रोल है हमारे पास आया। इसमें फॉल्ट है मिसिंग का है। एक साइड का सिलेंडर काम नहीं करता है। बाद में कस्टमर ने इंजेक्टर क्लीन कराया, 8 प्लग नया डाला, इग्निशन कॉयल लेके आया, सेकेंड हैंड पूरा डाला, लेकिन फिर भी एक साइड काम नहीं करता, पावर नहीं। एयर फ्लो सेंसर भी चेंज किया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। ये रहा सामान, इग्निशन कॉयल, और ये है अपना केम सेंसर, क्रैंक सेंसर नीचे का। ये सेंसर सब चेंज कर दिया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं। देखिए स्पार्क प्लग भी चेंज किया, कॉयल। फॉल्ट मालूम किधर मिला? फॉल्ट है इसका ऑक्सीजन सेंसर का और कैटालिटिक कन्वर्टर का। ऑक्सीजन सेंसर एक खोला ऊपर वाला हम लोगों ने, बाद में पता चला, कैमरा लगाया। भाई साहब इधर दीजिए, स्टैंड दीजिए, स्टैंड ऊपर जाने के लिए। हाँ हाँ, बाद में जो इसका फिल्टर है ऊपर का, यहाँ से भी हो जाएगा, यहाँ से रन पकड़िए। ये ऊपर का जो फिल्टर है बहुत गंदा है। इधर से नज़र नहीं आ रहा, ऊपर से देखते हैं। और देखिए